بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا صدق الله العلي العظيم. عزیز طلبہ، پچھلے سبق میں آخر کی آیت تھی وآخذنا منهم ميثاقا غليظا، اور ہم نے ان سے سخت عہد و پیمان لیا. تورات کے احکام قبول کرنے کے تعلق سے، اور ظالموں کی بستی میں، جابروں کی بستی میں مقابلے کے لیے سجدے کی حالت میں داخل ہونے کے تعلق سے اللہ نے عہد و پیمان لیا تھا. ان لوگوں نے اس عہد کو توڑا، جیسا کہ صاحب جلال نے کہا تھا فنا قبو، پس ان لوگوں نے اس عہد کو توڑ دیا. اس پر اللہ کا ارشاد فبما نقضہم میثاقہم، کہ ان لوگوں کے ان کے عہد و پیمان کے توڑنے کے سبب سے، اور ان کے اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کرنے کے سبب سے، اور انبیاء کو ناحق قتل کرنے کے سبب سے، اور ان لوگوں کے یہ کہنے کے سبب سے کہ ہمارے دل بند ہیں، بلکہ اللہ نے تو ان پر ان کے کفر کی وجہ سے چھاپ لگا دی، بس یہ لوگ ایمان نہیں لاتے مگر ان میں کے تھوڑے. اسی طرح ان لوگوں کے کفر کرنے کے سبب سے اور حضرت مریم پر سخت قسم کا بہتان لگانے کے سبب سے، اور ایسے ہی ان لوگوں کے یہ کہنے کے سبب سے کہ ہم نے مسیح عیسیٰ ابن مریم کو قتل کیا، اور ان لوگوں نے اللہ کے رسول حضرت مسیح عیسیٰ ابن مریم کو قتل نہیں کیا، نہ ہی ان کو سولی دی، البتہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا یا ان کے لیے شبیہ پیش کر دی گئی. اور یقیناً جو لوگ حضرت عیسیٰ کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ ان کے قتل کے تعلق سے بڑے شک میں پڑے ہیں، اور ان لوگوں کے پاس ان کے قتل کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے سوائے گمان کی پیروی کرنے کے. اور ان لوگوں نے حضرت عیسیٰ کو یقینی طور پر قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا، اور اللہ بڑا زور والا، غلبہ والا، بڑی حکمت والا ہے. پوری آیات کا ترجمہ ہے، ماقبل کے ساتھ مناسبت بالکل ظاہر ہو جاتی ہے کہ ان سے عہد و پیمان لیا گیا تھا، انہوں نے عہد شکنی کی، وعدے کو نبھایا نہیں. مزید یہ کہ انہوں نے کفر بھی کیا، گویا عقیدے کے اعتبار سے بھی اور اخلاق کے اعتبار سے بھی اور عمل کے اعتبار سے بھی ایسے کارنامے انجام دیے جن کی وجہ سے وہ لوگ تازیانہ عبرت کے مستحق ہو جاتے تھے. اللہ نے اسی کی خبر دی ہے فبما نقضہم میثاقہم، کہ ان لوگوں کے اپنے عہد و پیمان کے توڑنے کے سبب سے کیا کیا، آگے وضاحت آئے گی کہ یہاں فبما جار مجرور
یہ محذوف عبارت سے متعلق ہے، چنانچہ آگے صاحب تفسیر وہ محذوف عبارت نکال رہے، لعناہم بسبب نقضہم، یعنی ہم نے ان پر لعنت کی ان کے عہد توڑنے کی وجہ سے۔ ایسی نیچے آگے آیت آئے گی بے مجموع ذالک عذب نہ ہوں، یہ عبارت صاحب تفسیر کی، کہ یہ سارے کارنامے جو ان لوگوں نے انجام دیے مجموعی طور پر، ان کے ان تمام کارناموں کی وجہ سے، ان تمام بدعمالیوں، بدعقیدگیوں، بد اخلاقیوں کی وجہ سے ہم نے ان کو عذاب سے دوچار کیا۔ فبما نقضہم میں ما زائدہ ہے، جیسا کہ صاحب تفسیر نے کہا ما زائدتن، اور با سببیہ ہے اور محذوف عبارت سے متعلق ہے، جیسا کہ ابھی بتایا۔ عبارت ہوگی لعناہم بسبب نقضہم، ہم نے ان پر لعنت کی ان کے عہد کو توڑنے کے سبب سے۔ سوال یہ ہے کہ یہاں ما زائدہ کیوں ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ فبیما میں جو با ہے، یہ با سببیت کے لیے ہے، اور ما اسی سببیت کی تاکید کے لیے زائد ہے، گویا کہ معمولی سبب نہیں ہوا بلکہ قوی سبب ہوا، سبب میں قوت پیدا کرنے کے لیے، سبب کو مؤقت کرنے کے لیے یا ما زائد ہے۔ بہرحال ان لوگوں نے معمولی کام نہیں کیا بلکہ اللہ سے کیے گئے عہد و پیمان کو توڑا، اس کی وجہ سے وہ لعنت اور عذاب کے مستحق ہوئے۔ میثاقہم، یہ نقض مصدر کا مفعول ہونے کی وجہ سے منصوب ہے، فعل کی طرح مصدر بھی عمل کرتا ہے، مصدر متعدی ہے، لہذا میثاق یہ اس کا مفعول وہی ہوگا اور اسی وجہ سے یہ منصوب ہے۔ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ، اور ان لوگوں کے اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کرنے کے سبب سے۔ اللہ کی آیات سے مراد یا تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات ہیں، کیونکہ آیت علامت نشانی دلیل کو کہتے ہیں، اور نبی کو جو معجزہ دیا جاتا ہے ان کی نبوت کی صداقت پر علامت نشانی اور دلیل ہوا کرتا ہے۔ تو ان لوگوں نے اللہ کی آیات یعنی اللہ کی طرف سے حضرت موسیٰ کو دیے جانے والے معجزات کے ساتھ کفر کیا، معجزات کو شعبہ دار بازی قرار دیا، اللہ کی طرف سے صداقت حقانیت کا دلیل نہیں جانا۔ یہ ہے کہ آیات اللہ سے مراد قرآن ہے، اور خود ان کی اپنی کتاب یعنی تورات جو ان کو عطا کی گئی تھی، سب کے ساتھ انہوں نے کفر کیا، اور انہوں نے انبیاء کو ناحق قتل کیا۔ انبیاء کا قتل یہ تو ناحق ہی ہوتا ہے، لیکن اس قتل کی مزید قباحت اور شناعت بیان کرنے کے لیے تاکید کے طور پر بغیر حقین کہا کہ ان کا یہ انبیاء کو قتل کرنا بالکل ناحق ہوا ہے۔ ویسے ان لوگوں کے گمان کے اعتبار سے بھی یہ بغیر حق کا لفظ لایا گیا، کیونکہ وہ لوگ اپنے گمان میں یہ سمجھتے تھے کہ قتل کرنا یہ حق پر ہے، صحیح ہم قتل کرنے میں، لیکن چونکہ بلا وجہ انہوں نے قتل کیا تھا، بلا سبب کے، اور انبیاء تو ان کو روحانی زندگی عطا کرنے والے تھے، باوجود کہ ان بدنصیبوں نے زندگی دینے والوں ہی کی زندگی ختم کی، بہت سارے نبیوں کو انہوں نے ناحق بلا وجہ قتل کیا۔ فرمایا اور ان لوگوں کی انبیاء کو ناحق قتل کرنے کے سبب سے، اور ان لوگوں کی آپ صلی اللہ تعالی وسلم سے یہ کہنے کے سبب سے کہ ہمارے دل بندھے ہوئے ہیں، بند ہیں۔ اصل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان یہودیوں کو جب دین حق دین اسلام کی دعوت دیتے تھے اور اپنے آخری نبی ہونے کی خبر دیتے تھے اور یہ بتاتے تھے کہ ہم پر ایمان لانا یہ اصل میں
तुम्हारे पहले अपने नबी अपनी किताब पर ईमान लाने को मोतबर बनाता है। तो ये लोग आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अज़राहे मजाक उड़ाने के तौर पर एक उज़्र लंग पेश करते थे, बेजा उज़्र जो हकीकत से बिल्कुल दूर था। वो कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हमारे दिल गुल्फ बंद हैं। गुल्फ या तो अगलब की जमा है या गिलाफ की जमा है। जब किसी चीज़ पर गिलाफ और पर्दा पड़ जाता है वो चीज़ बंद हो जाती है, बाहर का उस पर कोई असर नहीं होता। उसी तरह से वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे हमारे दिल बंद है, इसलिए हम आपके कलाम को समझ नहीं पा रहे, आपकी बात को याद नहीं कर पा रहे। इस पर अल्लाह ने उनका रद्द किया आगे, बल तब अल्लाहु अलैहि बिकुफ्रिहिम कहा। असल में वो लोग अज़ाब और लानत के मुस्तहिक हुए, उसका सबब बताया जा रहा था, जैसा कि फबिमा नक़्ज़िहिम कहा व कुफ्रिहिम कहा व क़त्लिहिम कहा, और फिर आगे आयत आएगी व बिकुफ्रिहिम व क़ौलिहिम अला मरियम बुहतानन ग़लीज़ा। माकबल फब में जो फबिमा नक़्ज़िहिम है ये मातूफ अलैह है, और उस पर जितने भी असबाब का अत्फ हुआ है वो सब मातूफ हैं, और दरमियान में बल तब अल्लाहु अलैहि बिकुफ्रिहिम फला युमिनून इल्ला क़लीला, ये आयत मातूफ अलैह और मातूफ के दरमियान बतौर जुमले मोतरज़ा के हैं। इसी को मुफस्सिरीन कहते हैं ये एतराज़ के तौर पर। ये एतराज़ वो नहीं है कि किसी बात पर सवाल किया जाए, इश्काल किया जाए, बल्कि ये एतराज़ जुमले मोतरज़ा के माना में। बल तब अल्लाहु अलैहा, ये आयत दरमियान में जुमले मोतरज़ा के तौर पर है। असल में बल जो है वो इज़राब एक मज़मून से दूसरे मज़मून की तरफ इंतकाल के लिए आता है। यहाँ पर बल इज़राब के लिए है कि उनकी बात तो ये थी कि हमारे दिल बंद हैं, उस पर गिलाफ पड़ा हुआ है, और अल्लाह की बात हकीकत में ये है कि दिलों पर गिलाफ नहीं पड़ा, दिल बंद नहीं है, बल्कि अल्लाह ने उनके कुफ्र करने की वजह से उनके दिलों के ऊपर गुमराही और जलालत की छाप बिठा दी है, मुहर लगा दी है। तबा छाप बिठाने, ठप्पा लगाने वो कहते हैं कि उसके बाद उसमें बाहर की किसी चीज़ के सरायत करने की कोई गुंजाइश बाकी न रहे। ये बल इज़राब के लिए है, एक बात से दूसरी बात की तरफ, एक मज़मून से दूसरे मज़मून की तरफ मुंतकिल होने के लिए। और इसमें इनकार के माना भी हैं, क्योंकि वो लोग उज़्र लंग पेश करते हुए कहते थे क़ुलूबुना ग़ुल्फ़ कि हमारे दिल बंधे हुए हैं। इस पर रद्द किया और इनकार किया, ऐसी बात नहीं है, बल्कि अल्लाह ने ही उनके दिलों को बंद कर दिया है, उनके दिलों पर गुमराही की दलालत की मोहर लगा दी, छाप बिठा दी है। यहाँ पर यह जो तबा है, मोहर लगा देना, छाप बिठा देना, बंद कर देना, ये हिस्सी एतबार से नहीं है बल्कि मानवी एतबार से। बहरहाल वो लोग बंद दिल वाले नहीं थे, बल्कि अल्लाह की तरफ से गुमराही की मोहर लगा दिए जाने वाले दिल वाले थे। अल्लाह ने उनके क़ुलूबुना ग़ुल्फ़ पर रद्द करते हुए कहा, बल्कि हकीकत ये है कि अल्लाह ने तो उनके दिलों पर मोहर लगा दी, ज़लालत की छाप बिठा दी है, लेकिन अल्लाह का कोई फ़ेल नऊज़ बिल्लाह बिला वजह ज़ुल्म नहीं हुआ करता। जो कुछ अल्लाह ने किया वो इसलिए किया कि वो लोग इसी के मुस्तहिक थे, चुनांचे आगे बिकुफ्रिहिम का उनके कुफ्र करने के सबब से। कुफ्र ये ईमान की ज़िद है, ईमान का महल दिल है, और चूँकि अपने दिल को ईमान से खाली कर लिया था और दिल में ईमान के नूर के बजाय कुफ्र की जुल्मत तारी फरमा ली थी, इस वजह से उनके दिल अब किसी काम के नहीं रहे। अल्लाह ने हिदायत कबूल करने से उसको मुहर बंद कर दिया, उसको
छाप के तौर पर इस कदर मसदूद कर दिया कि अब उसमें हिदायत है कि किसी बात का कोई असर नहीं होगा। फरमाया कि बल्कि अल्लाह ने तबा अई ख़तमा मुहर लगा दी उनके दिलों पर उनके कुफ्र करने के सबब से, इसी वजह से उनके दिल वाज़ और नसीहत को समझ नहीं पा रहे हैं। इन अहले किताब यहूदियों के बारे में कुरान का एक ऐलान ये है कि इन लोगों की फितरत इतनी मस्क हो चुकी है, हक़ को कबूल करने की सलाहियत ऐसी मर चुकी है कि सिवाय थोड़े लोगों के ये लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाने वाले। लिहाजा अल्लाह ने ख़बर दे दी, फ़ला युमिनून इल्ला क़लीला, ऐ मिनहुम यानी उन अहले किताब यहूदियों में से थोड़े लोग जैसे अब्दुल्लाह इब्न सलाम है और दूसरे काब अहबार वगैरह जो अहले किताब के उलमा में से हैं, वो लोग ईमान लाए। उनके अलावा इन चंद मुखलिस लोगों के अलावा हकीकत में पहले भी यहूदी लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पर ईमान नहीं लाए, आइंदा भी लाने वाले नहीं हैं। आगे कहते हैं वह भी कुफ्री और इन लोगों के कुफ्र करने के सबब से वक़ौलिहिम अला मरियम बुहतानन अज़ीमा, और मरियम पर बड़े बुहतान लगाने, बुहतान वाली बात, सख्त बुहतान की बकवास करने के सबब से वह भी कुफ्रिहिम, ये वज़ाहिर आयत मुकर्रर है, ऊपर भी वह कुफ्रिहिम आया, फिर आगे वह भी कुफ्रिहिम कहा, फिर कह रहे वह भी कुफ्रिहिम। मालूम हुआ कि इन लोगों का कुफ्र एक के साथ नहीं था बल्कि मुख्तलिफ तरह से ये कुफ्र इख्तियार करते थे। एक तो ये कि इन्होंने पहले अपने ही नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कुफ्र वाला मामला किया था, जैसा कि तफसील से ऊपर बताया, फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ कुफ्र वाला मामला किया, और आखिर में ख़ातुमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के साथ भी कुफ्र वाला मामला किया। गोया इनका कुफ्र ये मुकर्रर से कर्रर है, इसलिए बार बार कुफ्र कुफ्र का लफ्ज़ आ रहा, वो भी कुफ्रहिम और इन लोगों के कुफ्र करने के सबब से। माकबल में चूंकि उन्होंने अपने नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कुफ्र किया था और उनके बाद दूसरे नबी हज़रत ईसा आने वाले, इसलिए मुसन्निफ़ ने कहा सानिया यानी दोबारा, दूसरी बार इन लोगों के हज़रत ईसा के साथ कुफ्र करने के सबब से। यहाँ पर भी कुफ्र ही ये मातूफ है, माकबल वाले सबब पर इसका अत्फ है, फ़बीमा नक़ज़िहिम कहा गया था, तो जैसे फ़बीमा नक़ज़िहिम पर ऊपर में वो कुफ्रहिम का अत्फ किया, वो कत्लिहिम का अत्फ किया, वहाँ पर बा नहीं है, तो फिर यहाँ इस सबब को माकूल वाले सबब पर जब अत्फ किया जा रहा तो मातू फैले वाली बा इसके लिए काफ़ी थी। यहाँ वह भी कुफ्रहिम बा का इरादा क्यों आया, बा को मुकर्रर क्यों ज़िक्र किया, तो साहिब तफसीर ने कहा वह कुर्रल बाल फसल बई न हुआ बई ना माउतीफ़ आ रही, कि यहाँ बा जो मुकर्रर है ये इस मातूफ और माकबल के मातूफ अले के दरमियान फसल हो जाने की वजह से। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि फ़बीमा नक़ज़िहिम व कुफ्रहिम व क़त्लिहिम ये सब सबब हैं एक दूसरे पर अत्फ, और दरमियान में बल तबअल्लाहु अलैहा बिकुफ्रिहिम फ़ला युमिनूना इल्ला क़लीला वाली आयत, ये मातूफ मातूफ अले असबाब के दरमियान एतराज़ के तौर पर जुमले मुतरजा के तौर पर है। ज़ाहिर है कहाँ सबब का जिक्र होता हो रहा था और कहाँ एक अलग मुख्तलिफ कलाम जिसको अजनबी कलाम कह सकते हैं दरमियान में आ गया है, तो ये जो दरमियान में बल तबअल्लाहु अलैहा बिकुफ्रिहिम फ़ला युमिनूना इल्ला क़लीला का कलाम
अजनबी सा कलाम घुस आया। इसकी वजह से मातूफ़ और मातूफ़ अलैह के दरमियान फसल हो गया, और जब फसल हो जाए तो फिर आमिल बाकायदा करना ज़रूरी हो जाता है। इसी वजह से यहाँ पर वह भी कुफर ही बाक का तकरार है। मुसन्निफ ने इसी को कहा है वकुर बा, और बा मुकर्रर है, बाग का तकरार हुआ इसलिए लिल फसल बैन व बैन मौतीफ़ अलह, कि इसके और माकबल में जो मातूफ अलह है दोनों के दरमियान अजनबी के ज़रिए फसल हो जाने की वजह से। ऊपर में जो आयत थी फ़ला यूमिनून इल्ला क़लीला, कि ये लोग ईमान नहीं लाएंगे मगर उनमें के थोड़े लोग, इल्ला क़लीला ये मुस्तसना है। बाज़ लोग कहते हैं कि यूमिनूना के फ़ाइल से मुस्तसना है, लेकिन ज़्यादा बेहतर ये है कि इसको बल तबअल्लाहु अलैहा में जो हा है उससे मुस्तसना माना जाए, कि अल्लाह ने उनके दिलों के ऊपर तो मुहर लगा दी है मगर थोड़े से दिल ऐसे हैं जिन पर कि अल्लाह ने मुहर नहीं लगाई। यही वजह है कि वो जो जलालत की मुहर से पाक दिल वाले हुए, अल्लाह पाक ने उनके दिलों में हिदायत का नूर दाखिल किया और वो बावजूद के अपने नबी अपनी किताब पर ईमान रखते थे, अपनी किताब के आलिम भी थे, लेकिन आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए और आखिरी किताब कुरान पाक का जब नुज़ूल हुआ तो ये सच्चे लोग थे, जैसे अब्दुल्लाह इब्न सलाम और उनके साथी हजरत, ये सब ईमान ले आए। आगे कहते हैं वक़ौलिहिम अला मरियम बुहताना अज़ीमा, ऊपर में उनके अकीदे की ख़राबी को बताया, उनके अमल की ख़राबी को बताया, उनके अखलाक की ख़राबी को बयान फरमा रहे हैं कि ये इतने गिरे हुए लोग थे कि हज़रत मरियम जैसी पाक तीनत है नेक सालेह औरत पर, जो नबी की माँ है, अल्लाह ने अपनी कुदरत से बिला बाप के उनके ज़रिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जन्म दिया, उन पर ये बदतीनत लोग बड़ा बोहतान लगाते थे। मुसन्निफ़ कहते हैसो रमो अभी ज़िना, ज़िना के साथ उन्हें मुत्तहम करते थे, ज़िना का उन पर निशाना लगाते, क्योंकि उनके वतन से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत बग़ैर बाप के है। इसमें अल्लाह की कुदरत को समझना चाहिए, अल्लाह की हिकमत को जानना चाहिए, लेकिन चूँकि उनका बातिन इंतहाई मस्क हो चुका था, इस वजह से यहाँ अल्लाह की कुदरत पर ईमान क्या लाते, उल्टे जिनके ज़रिए अल्लाह ने अपने कुदरत को ज़ाहिर फरमाया उसी को मुत्तहम करना शुरू किया। ये अल्लाह की कुदरत थी, अल्लाह चाहे तो मर्द और औरत दोनों के ज़रिए नस्ल चलाए, औलाद को वजूद में लाए जैसा कि आमतन होता है, और अल्लाह चाहे तो बिला मर्द के बिला औरत के भी वजूद बख्श दे जैसा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ किया, न कोई मर्द है पहले न कोई औरत है, और चाहे तो सिर्फ मर्द से बग़ैर किसी औरत के वजूद बख्श दे जैसा कि हज़रत हव्वा के साथ अल्लाह ने किया, हज़रत आदम मर्द है उनसे हज़रत हव्वा को वजूद बख्शा, और चाहे तो बिला मर्द के सिर्फ औरत से वजूद बख्शे जैसा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह की ये कुदरत ज़ाहिर हुई कि अल्लाह ने बिला बाप के सिर्फ माँ से उन्हें वजूद बख्शा, और अल्लाह की आम कुदरत के मर्द औरत दोनों के ज़रिए चाहे तो औलाद हो और नहीं तो मर्द औरत का इज़्दिवाजी ताल्लुक़ रहता है और मौत पर वो ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है, लेकिन कोई औलाद नहीं होती, उनसे नस्ल नहीं चलती। ये लोग अल्लाह की इस कुदरत को मानते ईमान लाते, उल्टे इन्होंने हज़रत मरियम पर बड़ा बोहतान लगाया, उन्हें ज़िना के साथ मुत्तहम किया। मज़ीद आगे इनकी बदआमली बदकिरदारी का बयान हो रहा है कि हज़रत
ईसा अलैहिस्सलाम को नौज़ बिल्लाह वलदुज़्ज़िना कहते थे और इनको कत्ल करने के दर पे हुए। किस तरह से अल्लाह ने इन जालिमों से अपने ख़ास बंदे हज़रत ईसा को महफूज रखा, अल्लाह ने किस कुदरत से इनको बचा लिया, तफसील से आगे वाक़ आ रहा है। वक़ौलिहिम इन्ना क़तलनल मसीह ईसा बिन मरियम रसूलल्लाह, मालूम यह हुआ कि अल्लाह जिसे रखे उसे कौन छक सकता है। पूरी कौम एक तरफ हो गई थी, हज़रत ईसा को ख़त्म करने के दर पे आ गए थे, लेकिन अल्लाह ने उनकी शबीह भेजी, उन्हीं में के एक आदमी को हज़रत ईसा के मुशाबे करार देकर और उनके सामने पेश कर दिया, और उन्हीं को हज़रत ईसा समझकर उन लोगों ने कत्ल कर दिया और ये समझ लिया कि ईसा को सूली दे दी, उनको फांसी पर लटका दिया। आज इसी यहूदियों के फैलाए हुए गैर हकीकत बात को हज़रत ईसा के मानने वाले ईसाई लोग भी समझने लगे और ये कहने लगे कि वाक़ईतन हमारे नबी को सूली दी गई थी, लिहाजा सूली की अलामत निशानी के तौर पर एक सलीब या सलीब जैसी कोई चीज़ बनाकर अपने गले में वक़ीदत के तौर पर लटकाते हैं। इंशाअल्लाह ताला हज़रत ईसा को मसीह कहा जाता, क्यों कहा जाता, हज़रत ईसा की निस्बत उनकी वालदा मरियम की तरफ अल्लाह ने की, ईसा बिन मरियम ये माँ की तरफ निस्बत क्यों है, और साहिब तफसीर ने जो दरमियान दरमियान में इबारत निकाली है उसकी असल वजह क्या है, आइंदा सबक में इंशाअल्लाह ये सारी बातें तफसील से बयान की जाएंगी। दुआ है अल्लाह पाक हमारे अकीदे, हमारे आमाल, हमारे अखलाक सब की हिफाजत फरमाए, यहूदियों की तरह हम बदअकीदा ना हो, बदअमल ना हो, बदअखलाक ना हो और अल्लाह के अज़ाब अल्लाह की लानत के मुस्तहिक ना हो। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।